मैं तमाम अपने भारतवासियों से और ख़ास तौर पर मुसलमान भाइयों से एक अपील और एक गुजारिश करना चाहता हूं। आप जानते हैं कि जिस तरह से कोरोना वायरस जिस तरह से बहुत तेज़ी से फैल रहा है ये बहुत कठिन समय है बहुत सख्त वक्त है बहुत तकलीफ़ का वक्त है तो मैं तमाम सबसे ये गुजारिश करना चाहता हूं कि इस समय इन हालात में हमें गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की जो गाइडलाइंस हैं हमें उनको फॉलो करना है खुद भी बचना है दूसरों को भी बचाना है अभी तेरह तारीख को या चौदह तारीख को ईद हो जाएगी तो ये मैं इसलिए आपसे कह रहा हूं कि अभी चूंकि मस्जिदों के अंदर चंद लोग ही नमाज पढ़ रहे हैं तो इसीलिए आप पिछले साल की तरह जिस तरह से ईद के लिए आपने अपने घर में ही रहे तो मैं आपसे फिर गुजारिश करता हूं कि इस वक्त में चूंकि अभी हालात बहुत ज़्यादा ख़राब हो चुके हैं इसके मद्देनज़र आप अपने घर में ही रहिए बहुत ज़रूरत हो तभी अपने घर से जाइए बाहर वरना अपने घर में ही रहिए क्योंकि अभी जिस तरह से ईद आने वाली है ये ईद खुशियों का त्यौहार है इसलिए आप अपनी खुशियां चाहते हैं तो आप अपने घर में ही रहिए और इस बात का ख्याल करिएगा कि आप जो है नमाज अपने घर में ही अदा करेंगे क्योंकि अभी हालात सुधरे नहीं हैं हालात और तेज़ी से बिगड़ रहे हैं और अल्लाह से सब लोग मिलकर दुआ भी करें कि अल्लाह ताला इस बाबा को अल्लाह इस बीमारी को अल्लाह ताला जल्द से जल्द ख़त्म फरमाए आमीन व आखिरी दाऊ